अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं फूड डिज़ाइन 4 और आज एक नई और अलग रेसिपी के साथ हाज़िर हूँ। आज हम बनाएंगे चटनी वाले मेथी के पराठे और एक नए ट्रिक के साथ, एक नए अंदाज़ के साथ। इंशाल्लाह आपको बहुत ही पसंद आएंगे और पराठे बिल्कुल बनेंगे मुंह में घुल जाने वाले। और इंशाल्लाह अब इसको हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने एक जग में ले लेने हैं 4 से 5 अदद सब्ज़ मिर्चें हैं, 2 जवे लहसुन के और अदरक है और ये ढेर सारा धनिया। अब हम इसमें हाफ़ गिलास हम पानी ऐड करेंगे और इसका पेस्ट बना के हम एक साइड पे रख लेंगे। इसके बाद जो सेकंड स्टेप है जो हमने करना है, उसके लिए हमें चाहिए आटा है 1 प्याली गंदम का। उसके बाद हमने इसमें 1 कप ले लेना है मैदे का। इनको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और इसके बाद जो हमें बाकी इंग्रेडिएंट्स चाहिए उसके अंदर हम जो चीज़ें डालेंगे वो है मेथी है बारीक कटी हुई और बिल्कुल फ्रेश और ताज़ी मेथी हमने ली है। सब्ज़ धनिया है, उसके बाद ये हमने इसको बारीक काट लेना है। और प्याज जो हमने इसमें चॉप नहीं करना, ये हमने इसमें ग्राइंड कर लेना है जग के अंदर। और इसके बाद जी ये है असल मज़ा, असल ट्रिक और जो इसका असल टेस्ट है, ये चटनी है जिसके साथ इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अब हमने इसमें दरदरा सा ये धनिया डाल दिया है, ये ज़ीरा है और इसके बाद हम ये थोड़ा सा चाट मसाला। अब हम इन्हें अच्छी तरह बीटर की मदद से घोलेंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और एक हमने इसका घोल तैयार करना है। और अगर इसमें स्पाइसेस आपको कम फ़ील हों तो मुझे कम लगे थे तो मैंने इसमें और ऐड किए थे, आप भी ऐड कर लीजिएगा। और इसको अब हमने ये हम इसमें स्पाइसेस जो लेंगे उसमें लाल मिर्च थोड़ी-सी है, थोड़ी-सी हमने हल्दी डालनी है, ऐसे थोड़ी-सी 1 पिंच हल्दी हो। और उसके बाद हमने थोड़ा-सा हमने इसमें नमक हमने अपने टेस्ट के हिसाब से लेना है जितना आप इस्तेमाल करते हो। और इसके बाद ये देखिए थोड़ा सा पेस्ट ठीक है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका प्यारा सा पतला सा हम घोल तैयार करेंगे, ज़्यादा पतला भी ना हो, ज़्यादा थिक भी ना हो। और अब हम इसको ढककर आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। अब एक तवे को हम गर्म करेंगे और हम इसको अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे तवे को। और ये जो बैटर हमने घोल के रखा था इसको हम इसके ऊपर डालेंगे और हम अपना पराठा बनाएंगे। आप चम्मच की मदद से, ये स्पैचुला है इसकी मदद से बना लें। और बहुत ही प्यारी, बहुत अच्छी सी ये देखिए गोल रोटी इसकी बन गई है। और अब हम इसको ये देखिए जी अब इसकी गोल रोटी तैयार हो गई है। यकीन करें बहुत ही नरम, बहुत ही मज़े की और इसका जो टेस्ट है चटनी की वजह से बहुत ही अच्छा एक टेस्ट पराठे में आया था। आप एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। ये देखें जी, ये आपने इसकी साइड चेंज करें, कितना खूबसूरत, कितना प्यारा लुक आया है। इसी तरह हम अपने बाकी पराठे भी तैयार करेंगे। ये देखिए ये पराठा मैंने ये जो चम्मच है इसी के साथ तैयार किया है और बहुत अच्छी शेप आ गई थी इसकी भी पराठे की। और इंशाल्लाह ये देखें जी ये हमारा दूसरा पराठा भी बन गया है और इसको हमने ग्रीस करना है। इसी तरह हमने अपने सारे एक-एक करके सारे पराठे हमने बना लेने हैं। ये देखिए ये हमने ये भी पराठा इसके ऊपर डाल दिया है। अब आपने इसको भी हमने इसकी प्यारी सी गोल सी शेप बनानी है। और आपको अगर मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को शेयर करें। इंशाल्लाह मैं आपके साथ इसी तरह ये रेसिपीज़ शेयर करती रहूँगी। और ये जो हमने मेथी के पराठे बनाए हैं, इनका तो चटनी की वजह से टेस्ट ही बिल्कुल अलग था और बहुत ही मज़े का था और नरम इतने थे कि यकीन करें कि बिल्कुल मज़ा आ गया था इनको खाने का। ये देखिए जी, ये हमारा आखिरी पराठा भी बनकर तकरीबन तैयार हो चुका है। और इनको अब मक्खन के साथ गरमा-गरम जो है वो इसको मक्खन लगाएँ और साथ इसमें चटनी दही की मज़े की थिक सी चटनी इसकी बनाएँ। और बहुत ही ये देखिए खूबसूरत और ये हमारे सारे पराठे बनकर तैयार हो चुके हैं। इंशाल्लाह आपके साथ मैं ऐसी ही रेसिपीज़ शेयर करती रहूँगी। और ये देखें जी ये हमारे बड़े ही मज़े के और बहुत ही अच्छे पराठे बनकर तैयार हो गए हैं।
एक नई रेसिपी के साथ दोबारा हाज़िर होंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।